Akash, please pick up the phone. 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 वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट करके बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा, कौन सा पार्ट है जो आपके वीडियो में अच्छा लगा या फिर कौन सा पार्ट है जो आपके वीडियो में अच्छा नहीं लगा। अगर आपको ये रिंगटोन पसंद आई या फिर आप ये कौन सा भी रिंगटोन बनवाना चाहते हो तो आप वहाँ पे कमेंट कर सकते हो। हम आपके लिए रिंगटोन बना के चैनल पर अपलोड कर देंगे, आप वहाँ से इसे जल्दी डाउनलोड भी कर सकते हो। डाउनलोड करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन आता है उसे भी ऑल सेलेक्ट कर लेना, तो उसका फायदा रहता है कि वीडियो डालते हैं तब आप तक वीडियो पहुँच जाता है। तो बस वीडियो को लाइक करो।